छोटे बच्चों में जुखाम, निमोनिया या सर्दी, ब्रोंकाइटिस वगैरह होने का सबसे बड़ा कारण है कि आप लोग बच्चों को कूलर के जस्ट सामने लिटा देते हैं और उसमें पानी भी चलाते हैं। जो पानी वाला मोटर होता है उसको भी चलाते हैं और बच्चों को उसके जस्ट सामने लिटा देते हैं, या फिर पंखा जो ऊपर वाला फैन होता है उसके जस्ट नीचे लिटा देते हैं। बच्चों को भी ठंड की ज़रूरत है, लेकिन उनको कमरे में थोड़ा ऐसे लिटाएं जैसे जहाँ पे पंखा या कूलर उसके जस्ट अपोजिट साइड लिटाएं, ताकि उसको डायरेक्ट उसके सीने में, डायरेक्ट उसकी श्वास नली में डायरेक्ट हवा ना जाए। इससे बच्चों को निमोनिया और सर्दी जुकाम होने का बहुत खतरा रहता है। धन्यवाद।